بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دعا اور امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہر شخص کی زندگی میں ایسے حالات ضرور آتے ہیں جہاں پر وہ اپنی زندگی سے مایوس ہو جاتا ہے، اپنی زندگی سے نا امید ہو جاتا ہے، اسے ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا نظر آتا ہے، اسے کسی طرح بھی نجات کا رستہ نظر نہیں آتا۔ اور یہ ایک ایسی حالت ہے جہاں پر انسان کے دو خطرناک دشمن شیطان اور نفس امارہ انسان کو سخت ترین نقصانات پہنچا سکتے ہیں۔ لہٰذا اس حالت سے مقابلہ کرنے کے لیے اس حالت کے ایجاد ہونے کی وجوہات کو جاننا بہت ضروری ہے، اور اس حالت کو دور کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کو جاننا بھی ضروری ہے۔ اس حالت کے ایجاد ہونے کی مختلف وجوہات اور ان کا علاج یہ ہے۔ انسان کبھی اس وجہ سے بھی مایوسی کا شکار ہوتا ہے کہ اسے مسلسل مشکلات کا سامنا رہا ہے، جس سے بھی دوستی کی ہے اس نے اپنی دوستی نہیں نبھائی ہے، جس کے ساتھ وفا کیا ہے اس سے بے وفائی ملی ہے، مشکل حالات میں دوستوں نے ساتھ چھوڑ دیا ہے، جو بھی اچھا کام انجام دیا ہے لوگوں نے اسے پتھروں سے مارا ہے، ہر مشکل وقت میں لوگوں نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا ہے، اسے ایک بہترین ہم سفر نہیں ملا ہے۔ یہ اور اس طرح کے مختلف مسائل انسان کو زندگی سے مایوس کر سکتی ہیں۔ ایسا شخص اگر اس مسئلے سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہے تو اسے دو باتوں پر یقین کر لینا چاہیے۔ پہلی بات یہ ہے کہ اسے یقین کر لینا چاہیے کہ دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں جس کی زندگی میں مشکلات نہ ہوں، جس کا سامنا مشکلات سے نہ ہو۔ اگر آپ کی زندگی میں ایک طرح کی مشکل ہے تو دوسرے لوگوں کی زندگی میں دوسری مشکلات ہیں۔ بس ہر شخص کی زندگی میں مشکلات موجود ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ انسان کو یقین کر لینا چاہیے کہ یہ مشکلات ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ انسان کے اپنے فائدے میں۔ کبھی کبھار بعض مشکلات کے ڈائریکٹ فائدے کو انسان سمجھ سکتا ہے، لیکن کبھی کبھار بعض مشکلات کے فائدے کو انسان ڈائریکٹلی نہیں سمجھ سکتا۔ لیکن یہ یقین ہونا چاہیے انسان کو کہ یہ مشکل انسان کے اپنے فائدے میں۔ کبھی کبھار ان مشکلات سے انسان کی روح بڑی ہوتی ہے، انسان روحانی حوالے سے ترقی کرتا ہے، کبھی کبھار انسان کی سوچ بڑھتی ہے، انسان کا دماغ کھلتا ہے، کبھی کبھار انسان کے گناہ ختم ہو جاتے ہیں، کبھی کبھار انسان اللہ کی رحمتیں سمیٹنے کے لائق بن جاتا ہے، اور کبھی کبھار انسان کے لیے اخروی اجر و ثواب کا باعث بنتی ہے۔ اگر انسان ان دو باتوں پر یقین کر لے تو انسان اس ناامیدی سے اور زندگی سے مایوسی سے انسان نکل سکتا ہے۔ کبھی انسان اپنی زندگی میں گناہوں کا مرتکب ہوتا ہے، اور اس گناہ کے ارتکاب کے بعد انسان کا ضمیر انسان کو جھنجھوڑنا شروع کر دیتا ہے۔ اس کا ضمیر اسے ملامت کرنے لگتا ہے کہ تم نے اللہ کو، اللہ کے نبی کو، معصومین کو ناراض کیا ہے، تم نے اپنی روح کو نقصان پہنچایا ہے، تم نے اپنی روح کو عذاب کی طرف دھکیلا ہے، تم نے اپنی روح کو برباد کیا ہے۔ اور یہ تمام باتیں، گناہ کا یہ احساس انسان کو زندگی سے مایوس کر سکتا ہے۔ ایسا شخص اگر مایوسی سے نکلنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ فوراً اس دروازے کی طرف جائے جس کی جانب اللہ نے بار بار دعوت دی ہے، اور وہ ہے توبہ کا دروازہ۔ اور اس دروازے کی جانب خود اللہ تعالیٰ نے بار بار انسان کو دعوت دی ہے۔ جب انسان اس حالت میں مبتلا ہو جائے، اس کیفیت کا شکار ہو جائے، تو اسے فوراً اپنا سر سجدے میں رکھ دینا چاہیے، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ نے خود ہمیں اس دروازے کی جانب دعوت دی ہے، اس عمل کی جانب دعوت دی ہے۔ اور اللہ جب کسی کو دعوت دیتا ہے، وہ انسان کو خالی ہاتھ واپس نہیں بھیجتا۔ انسان اس عقیدے کے ساتھ اپنا سر سجدے میں رکھے، اور اس عزم اور ارادے کے ساتھ اپنا سر سجدے میں رکھے کہ وہ آئندہ کسی بھی صورت میں اس گناہ کو انجام نہیں دے گا۔ یقیناً وہ اس توبہ کے ساتھ، اس عمل کے ساتھ اس مایوسی سے نکل سکتا ہے، اس کے لیے ایک نئی امید کی کرن ابھر سکتی ہے۔ اگر انسان اس عزم اور ارادے کے ساتھ اپنے اس عمل کو انجام دے کہ انسان دوبارہ اس گناہ کو انجام نہیں دے گا۔ اور اس میں ایک اور نقطہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر انسان نے کسی کا حق ضائع کیا ہے، اللہ کے کسی بندے کا حق ضائع کیا ہے، تو اس کی توبہ صرف اور صرف اس صورت میں قبول ہوگی کہ وہ اس حق کا ازالہ کرے، اس حق کو صاحب حق تک پہنچائے۔ انسان یقیناً اس عمل کو انجام دے کر، توبہ کے اس عظیم عمل کو انجام دے کر اور اللہ کی رحمتوں کی طرف جا کر انسان اس مایوسی سے نکل سکتا ہے۔ بعض لوگوں کے اندر ظاہری طور پر مشکلات کو برداشت کرنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے، لیکن یہ مشکلات اس کے اندر ایک غم اور درد کا احساس پیدا کرتی ہے جنہیں وہ دوسروں سے شیئر نہیں کر سکتا، اور آہستہ آہستہ اس درد اور غم کے احساس سے اس کا وجود اور اس کا دل بھر جاتا ہے۔ اس کے اندر ایک
तूफ़ानी कैफियत वबा हो जाती है। और अगर ये तूफ़ान ज़ाहिर हो जाए, दर्द और गम का ये तूफ़ान ज़ाहिर हो जाए, तो उसको ज़िंदगी से मायूस करके उसकी ज़िंदगी को वीरान कर सकता है। और ऐसे शख्स को चाहिए कि वो फौरन अल्लाह की बारगाह में रुजू करे, अपना सर सजदे में रखे और अल्लाह से गुफ्तगू करे। अलबत्त शिकवे और शिकायत की सूरत में नहीं, बल्कि एक आशिक और माशूक के दरमियान गुफ्तगू की सूरत में। और इसका बेहतरीन वक्त नमाज सुबह और नमाज फजर से पहले, जहाँ पर आशिक और माशूक के दरमियान कोई भी रुकावट बनने वाली चीज़ मौजूद नहीं, और इस अमल को इंसान अपनी आदत बना ले। अलबत्त इसके साथ साथ अल्लाह के उस वली के साथ भी इंसान राज़ो नियाज और गुफ्तगू में मशगूल रहे, और इसे भी अपनी आदत बना ले, जिस वली ने दुनिया को नजात देना है, जिस वली ने मजलूमीन को उनका हक लौटाना है, जो आएगा और मजलूमों का हक जालिमों से छीन कर उन्हें वापस दिलाए। जब इंसान इस अमल को अपनी आदत बना ले, तो इंसान का वजूद इस दर्द और गम के एहसास से खाली होगा और इंसान इस मायूसी से निकल सकता है। अक्सर लोग अपनी ज़िंदगी में हर चीज़ को आइडियल सूरत हाल में चाहते हैं, किसी चीज़ को हासिल करने के लिए आइडियल सूरत हाल का इंतज़ार करते हैं, और जब तक आइडियल सूरत हाल मुहैया न हो, वो अमल और कोशिश नहीं करते, या अगर अमल और कोशिश करते हैं तो आइडियल नतीजा चाहते हैं। और अगर ज़िंदगी के हालात और वाक़ियात उनकी तवक्कोआत के मुताबिक पूरी ना हो, तो वो ज़िंदगी से मायूस हो जाते हैं, वो अमल करना, मेहनत करना, कोशिश करना छोड़ देते हैं और हार मानकर एक जानिब बैठ जाते हैं। ऐसे लोगों को चाहिए कि वो ये बात याद रखें कि अगर हम जाकर कामयाब इंसानों की ज़िंदगियों का मुताला करें, तो हम देखते हैं कि उन पर शराइत अक्सर बहुत सख्त हुआ करती थी। उन्होंने बदतरीन और सख्त तरीन शराइत में अपनी मेहनत और कोशिश जारी रखी, और कभी कभार तो ऐसा होता था कि वो सैकड़ों मरतबा कोशिश करने के बाद भी नतीजे तक नहीं पहुँचते थे, लेकिन फिर भी अपनी कोशिश जारी रखते थे, अपनी मेहनत जारी रखते थे और बिलाखरे कामयाबी की मंजिल तक पहुँच जाया करते थे। तो जब कामयाब इंसानों की रविश ये रही है, तो हम ये तवक्को ना रखें कि हम किसी काम को पहली मरतबा अंजाम देने के बाद कामयाब हो जाएंगे, एक ही मरतबा कोशिश करने के बाद कामयाब हो जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर हम इस बात पर यकीन कर लें कि इंसान अगर कोशिश जारी रखे, तो यकीनन वो आखिर एक न एक दिन कामयाब ज़रूर होगा, तो इंसान ज़िंदगी से मायूसी का शिकार नहीं होगा। तो इस विज़न के साथ हम अपनी मेहनत और कोशिश जारी रखें। बाज़ लोग अपनी ज़िंदगी में दूसरों से बहुत ज़्यादा तवक्कोआत रखते हैं। वो ये चाहते हैं कि लोग इनकी ख्वाहिशात के सामने सरे तस्लीम खम कर लें, हर हक और बातिल में इनकी पैरवी करें, इनकी हर बात माने, इनकी तरफ तवज्जो दें, इनके सामने ना का लफ्ज़ इस्तेमाल ना करें और हर चीज़ में इनकी तवक्कोआत पूरा करें। अगर लोग इनमें से किसी एक को भी पूरा नहीं करते, तो ये लोग ज़िंदगी से मायूस हो जाते हैं, और ये न सिर्फ ज़िंदगी से बल्कि ज़िंदगी के हर रिश्ते से मायूस हो जाते हैं और नाउमीदी का शिकार हो जाते हैं। ऐसे शख्स को चाहिए कि वो ये बात याद रखे कि हर इंसान दूसरों की तमाम तवक्कोआत को सिर्फ़ और सिर्फ इस सूरत में पूरा कर सकता है कि वो दूसरों का ग़ुलाम बन जाए, जबकि हर इंसान अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात रखता है, अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ उसूल और ज़वाबित रखता है, अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ मसाइल रखता है, अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ क़वानीन और ज़वाबित हैं, वो हमेशा दूसरों की तमाम तवक्कोआत को पूरा नहीं कर सकता। हम अपनी मिसाल लें, अगर कोई हमसे इस तरह की तवक्कोआत वाबस्ता कर लें, तो क्या हम उसकी तवक्कोआत को पूरा करके एक नॉर्मल लाइफ गुजार सकते हैं, एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं? क्या हम अपनी ज़िम्मेदारियां अंजाम दे सकते हैं? क्या हम अपने रिश्ते निभा सकते हैं? क्या हम एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। अब जब हम इस तरह की ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, तो हमें दूसरों से भी ये तवक्को नहीं रखनी चाहिए। अब अगर कोई किसी मजबूरी के तहत हमारी कोई तवक्को पूरी नहीं कर पा रहा, तो हमें ज़िंदगी से मायूस होने के बजाय उसकी मदद करनी चाहिए। कभी ऐसा होता है कि लोग अपनी पर्सनैलिटी साबित करना चाहते हैं, अपने शख्सियत का इजहार करना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि लोग उनकी बातों को सीरियस लें, लोग उसके साथ संजीदगी से पेश आएँ, लोग इसकी तरफ ध्यान दें, इसकी तरफ तवज्जो दें। जब ये तवक्कोआत पूरी नहीं होती, जब इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी जाती, जब इसकी बात को सीरियस नहीं लिया जाता, जब इसकी पर्सनैलिटी साबित नहीं हो पाती, तो ये शख्स ज़िंदगी से मायूस हो जाता है,
ये शख्स ज़िंदगी से नाउमीद हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता एहसास कमतरी का शिकार होकर अपनी ज़िंदगी को नाबूदी की तरफ ले जाता है। ऐसे लोगों को चाहिए कि वो ये बात जान लें कि इज़्ज़त और ज़िल्लत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। और दूसरी बात ये कि हमारी ज़िंदगी का मकसद अपनी शख्सियत को साबित करना नहीं है, अपनी पर्सनैलिटी को साबित करना नहीं, बल्कि हमारी ज़िंदगी का मकसद यह है कि हम अपनी ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दें, अपने फ़राइज़ अंजाम दें और अल्लाह की बंदगी करें, और जो चीज़ें हमारे इख्तियार से बाहर हैं वो अल्लाह पर छोड़ दें और अल्लाह पर तवक्कुल करें। अलबत्ता इस हवाले से हमारी दो और ज़िम्मेदारियाँ बनती हैं। पहली ज़िम्मेदारी यह है कि हम अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मसाइल को किसी संजीदा और बाशऊर शख्स के साथ बैठकर डिस्कस करें। हो सकता है हमारे किसी एक्शन में गलती हो सकता है हमारी किसी सोच में गलती हो। और हमारी दूसरी ज़िम्मेदारी यह है कि अगर हमारे किसी अमल में, हमारे किसी सोच में ख़ता या गलती हो तो उस गलती को दूर करें और अपनी ज़िम्मेदारी को अंजाम दें। इस तरह हम इस नाउमीदी और मायूसी से निकल सकते हैं। हर शख्स, खुसूसन नौजवान तबका, अपने अतराफ में मौजूद लोगों की मोहब्बत का ख्वाह है, चाहे वो उसके वालदैन हों, चाहे वो उसके रिश्तेदार हों, चाहे वो उसके दोस्त हों, चाहे वो उसके असातिद हों। ये चाहता है कि वो इससे मोहब्बत का इजहार करें, ये चाहता है कि वो इससे मोहब्बत करें, ये चाहता है कि वो इसकी तरफ तवज्जो दें। और जब इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी जाती, जब इससे मोहब्बत का इजहार नहीं किया जाता, जब इससे मोहब्बत नहीं की जाती, तो ये जवान ज़िंदगी से मायूस हो सकता है। अगर इस हवाले से कोई मायूसी का शिकार हो तो उसे दो बातों की तरफ तवज्जो देना चाहिए। पहली बात यह है कि अगर दुनिया में इससे कोई भी मोहब्बत न करता हो, अल्लाह इससे बेइंतहा मोहब्बत करता है। अल्लाह ने चूंकि इसे खल्क किया है, इससे बेपनाह मोहब्बत करता है। और दूसरी बात यह है कि मोहब्बत और मोहब्बत के इजहार में फ़र्क होता है। मुमकिन है कोई आपसे मोहब्बत का इजहार न करे, इस हवाले से गफलत का शिकार हो, लेकिन दिल ही दिल में आपसे मोहब्बत करता हो। बस इन दो चीज़ों में फ़र्क है। और इस मायूस शख्स के हवाले से इसके वालदैन, दोस्तों, रिश्तेदारों और असातिद को चाहिए कि इसकी तरफ तवज्जो दें, इसके साथ वक्त गुजारें, इसके साथ मोहब्बत का इजहार करें, क्योंकि इसके पास इल्म गैब नहीं है कि वो आपकी मोहब्बत से आगाह हो। ये आपके मोहब्बत के इजहार करने के ज़रिए आपकी मोहब्बत से आगाह होता है। लिहाजा उनको चाहिए कि इस हवाले से कोताही ना करें। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए मुफीद साबित हुई हो। अगले वीडियो तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।